ଟି ଭାରତ କୁ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ସ୍ମୃତିଲଗ୍ନା ପ୍ରଥମେ ହେଡଲାଇନ୍ସ ଗୁଜରାଟରେ ଫେରିଲା ପଟେଲ ରାଜ ଗୁଜରାଟ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ସସ୍ପେନ୍ସରୁ ଉଠିଛି ପରଦା ଭୂପେନ୍ଦ୍ର ପଟେଲଙ୍କ ନାଁରେ ବାଜିଛି ମୋହର ବିଜେପି ବିଧାୟକ ଦଳର ନିଷ୍ପତ୍ତି ଭୂପେନ୍ଦ୍ର ପଟେଲ ହେବେ ଗୁଜରାଟ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଟୋକିଓର ପଦକବୀଙ୍କୁ ଭେଟିଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦିଙ୍କ ସହ ଅନୁଭୂତି ବାଣ୍ଟିଲେ ପାରାଅଲମ୍ପିକ୍ସର ଚମ୍ପିୟନ ନିଜ ମୁହଁରେ ବଖାଣିଲେ ସଫଳତାର କାହାଣୀ ଦେଶକୁ ଫେରିବା ପରେ ପଦକବୀଙ୍କୁ ଚାରିଆଡ଼ୁ ମିଳୁଛି ବିପୁଳ ସ୍ୱାଗତ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧନା ଲଘୁଚାପ ପ୍ରଭାବରେ ଛେଚୁଛି ବର୍ଷା ଭିଜୁଛି ପୁରା ଟ୍ୱିନ୍ ସିଟି ଭୁବନେଶ୍ୱରର ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳରୁ ଆସିଲା ପାଣି ଲହଡ଼ି ମାରୁଥିବା ଦୃଶ୍ୟ ବିଏମ୍ସିର ଡ୍ରେନେଜ୍ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଉପରେ ଉଠିଲା ପ୍ରଶ୍ନ କଟକରେ ମଧ୍ୟ ହାଲ ବେହାଲ କଂଗ୍ରେସକୁ ଲାଗିଲା ବଡ଼ ଝଟକା ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡ କଂଗ୍ରେସ ବିଧାୟକ ରାଜକୁମାର ହାତ ଛାଡ଼ି ବିଜେପିରେ ହେଲେ ସାମିଲ ଦିଲ୍ଲୀର ବିଜେପି କାର୍ଯ୍ୟାଳୟରେ ବରିଷ୍ଠ ବିଜେପି ନେତାଙ୍କ ଉପସ୍ଥିତିରେ ନେଲେ ଦଳର ସଦସ୍ୟତା ଭାରତ ଇଂଲଣ୍ଡ ଟେଷ୍ଟ ବାତିଲ ପରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ଆଇପିଏଲ୍ ପ୍ରସ୍ତୁତି ୟୁଏଇରେ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି ବାଙ୍ଗାଲୋର ଅଧିନାୟକ ବିରାଟ କୋହଲି ଓ ପେସ୍ ବୋଲର ମହମ୍ମଦ ସିରାଜ ମୁମ୍ବାଇ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ସର ଅଧିନାୟକ ରୋହିତ ଶର୍ମା ଯଶପ୍ରୀତ ବୁମ୍ରା ବି ୟୁଏଇ ମୁହାଁ ଛଅ ଦିନ ରହିବେ କ୍ୱାରେଣ୍ଟାଇନ୍ରେ ଆସନ୍ତା 19 ତାରିଖରେ ହେବ ପ୍ରଥମ ମ୍ୟାଚ୍ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବରକୁ ଆସିବା ଟୋକିଓର ପଦକବୀଙ୍କୁ ଭେଟିଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସହିତ ଅନୁଭୂତି ବାଣ୍ଟିଲେ ଖେଳାଳି ପାରାଅଲମ୍ପିକ୍ସର ଚମ୍ପିୟନଙ୍କ ମୁହଁରୁ ଶୁଣିଲେ ସେମାନଙ୍କ ସଫଳତାର କାହାଣୀ ଟୋକିଓରେ ଚମକି ଦେଶକୁ ଫେରିବା ପରେ ପଦକବୀଙ୍କୁ ଚାରିଆଡ଼ୁ ବିପୁଳ ସ୍ୱାଗତ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧନା ମିଳିଛି ଦିଲ୍ଲୀରେ ଖେଳ ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟ ପକ୍ଷରୁ ଖେଳାଳିଙ୍କୁ ସମ୍ମାନିତ କରିବା ପାଇଁ ଭବ୍ୟ ସମାରୋହର ମଧ୍ୟ ଆୟୋଜନ କରାଯାଇଥିଲା ଏହାର ଭିତରେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଖେଳାଳିମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଭାବରେ ଭେଟି କଥା ହୋଇଛନ୍ତି ଟୋକିଓ ଚାମ୍ପିୟନଙ୍କ ମୁହଁରୁ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଶୁଣିଲେ ସଫଳତାର କାହାଣୀ ଏ ଦୃଶ୍ୟ ହେଉଛି ପଦକବୀରଙ୍କ ସହ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ସାକ୍ଷାତକାରର ପାରାଅଲମ୍ପିକ୍ସର ଚାମ୍ପିୟନ ସଫଳତାର କାହାଣୀ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସହ ଟୋକିଓ ଅନୁଭୂତି ପାରାଅଲମ୍ପିକ୍ସରେ ଚମକି ଦେଶକୁ ଫେରିବା ପରେ ପଦକବୀରଙ୍କୁ ଚାରିଆଡ଼ୁ ମିଳୁଛି ବିପୁଳ ସ୍ୱାଗତ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧନା ଦିଲ୍ଲୀରେ ଖେଳ ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟ ପକ୍ଷରୁ ଖେଳାଳିଙ୍କୁ ସମ୍ମାନିତ କରିବା ପାଇଁ ଭବ୍ୟ ସମାରୋହର ଆୟୋଜନ କରାଯାଇଥିଲା ଯେଉଁଠି ପାରାଅଲମ୍ପିଆନମାନେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ବସ୍ ଯୋଗେ ଆସି ପହଞ୍ଚିଥିଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସହ ସାକ୍ଷାତକାରକୁ ନେଇ ବେଶ ଉତ୍ସାହିତ ଥିଲେ ଖେଳାଳିମାନେ ପୂର୍ବରୁ ଭେଟ ହୋଇଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଏଥରର ସାକ୍ଷାତ ଥିଲା ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ମନୋବଳ ବଢ଼ାଇଥିବାରୁ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଇଥିଲେ ଖେଳାଳିମାନେ लाजवाब हौसला बढ़ाया उसी हौसले के साथ हमने टोक्यो गए और उसी हौसले के साथ हमने मेडल जीता सामने कोई भी खिलाड़ी रहे आप अपना नेचुरल गेम खेलिएगा वी आर एक्सट्रीमली थैंकफुल टू ऑनरेबल पीएम सर वी आर एक्सट्रीमली डिलाइटेड टू मीट हिम टुडे मोदी मैजिक ही है जो हम देश आजाद होने के बाद इतना हमने अच्छा भरपूर मेडल झोली भर के लाए और ये जादू पूरे दुनिया में चल रहा है मोदी साहब का यार भितर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खिलाड़ी मान को स्वतंत्र भाव भेट कथा ଦେଶକୁ ପ୍ରଥମ ଗୋଲ୍ଡ ଦେଇଥିବା ସୁମିତ ଆନ୍ତଲିଙ୍କ ଜାଭଲିନ୍କୁ ମଧ୍ୟ ହାତରେ ଉଠାଇ ଦେଖିଥିଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦି ଓଡ଼ିଆ ଗୋଲ୍ଡ ବୟ ପ୍ରମୋଦଙ୍କୁ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ କହି ସ୍ୱାଗତ କରିଥିଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ପ୍ରମୋଦଙ୍କ ରାକେଟ୍କୁ ଅକ୍ସନ୍ କରିବା ପାଇଁ କହିଥିଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ସମସ୍ତ ମେଡାଲ ବିଜେତାଙ୍କୁ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଅନ୍ଦାଜରେ ସ୍ୱାଗତ ଓ ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣାଇଥିଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ मेरी एक बहुत सपना था कि मैं ओलंपिक खेलूं तो वही चीज़ है कि अगर आप दिल से चाहो तो पूरी कायनात जुट जाती है उस सपने को पूरे करने के लिए तो वही था सर मैंने 2021 में अभी मैंने पार्टिसिपेट किया और अपना और देश का और अपने पूरे भारत का झंडा पूरे विश्व में लहरा पाया ये मेरे लिए खुशनसीबी है ଅଲମ୍ପିକ୍ସ ଖେଳାଳିଙ୍କୁ ଭେଟିବା ପରେ ପାରାଅଲମ୍ପିକ୍ସରେ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିଥିବା ଖେଳାଳିଙ୍କୁ ଭେଟି ଉତ୍ସାହିତ କରିଛନ୍ତି ମୋଦି ପ୍ରତି ଟେବୁଲକୁ ନିଜେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଯାଇ ଖେଳାଳିଙ୍କ ସହ ଐତିହାସିକ ମୁହୂର୍ତ୍ତ ବିତାଇଥିଲେ
बचपन में सर हम दूरदर्शन में सर हम होंगे कामयाब देखते थे सर, क्योंकि मेरी शिक्षा सर गांव से शुरू हुई थी। 3 बार सर मुझे स्कूल वालों ने एडमिशन नहीं दी थी, और जिंदगी की सफर ने सर आज पैरालंपिक में मेडल दिखा के आपके बगल में बैठने का सौभाग्य दिलाया है सर, जो मेरे लिए पैरालंपिक मेडल से कम नहीं है। और मैं भगवान को बहुत ज़्यादा धन्यवाद देना चाहता हूँ सर। मेरे स्वर्गीय पिताजी कहा करते थे, स्कूल में अभी सीट नहीं मिला तो कोई बात नहीं, कभी ना कभी तुम जिंदगी में कुछ करके दिखाना। मुझे लगता है सर ऊपर से वो जब मेरे बगल में जब आप बैठे हैं, पूरे देश के प्रधानमंत्री बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं सर उनको खुशी मिल रही होगी। मैं इसको जिंदगी के बहुत ही मेरी भाग्यशाली दिन मानता हूँ सर। सर आपने पैरा को और एबल को सम्मान सेम सम्मान दिया, ये बहुत बड़ी गर्व की बात है। जब मैं पहले 2004 में ओलंपिक खेला था और 2012 तक भी जब खेल रहा था तो किसी को पता नहीं चलता था कि भाई पैरा क्या है, पैरा क्या है। अगर अच्छा आपका गेम भी होता है, मैंने बोला हम एबल से भी ज़्यादा लिफ्ट करते हैं, तो अच्छा आप ऐसा भी करते हैं। तो जब हम बताते थे कि गूगल में देख लो, यूट्यूब में देख लो, हमारा नाम भी है, सब कुछ है, जब जाके वो देखे अच्छा आपका गेम भी होता है, जब आप आ गए तो तब से और हाईलाइट हो गया हमारा गेम। और अब तो ऐसा हो गया कि आपने सेम सम्मान दे दिया एबल को और पैरा को, या तो इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद कहता हूँ। थैंक यू वेरी मच सर। मेरा परफॉर्मेंस इतना अच्छा दिया, फर्स्ट टाइम मतलब इतना रिजल्ट में दे पाया, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपसे बात करके। बहुत शुभकामनाएं आपको। और मेरा घर वाला तो मतलब गांव वाला पूरा जश्न मना रही है, मैं ओलंपिक गए हैं वो खुशी नहीं, हम आपसे मिलने आ रही है वो खुशी से पूरा गांव वाला जश्न मना रही है। प्रधानमंत्री मोदी एही अवसर रे खेलाड़ी को कहिथिले, आपण माने देशर राजदूत, सारा दुनिया रे देशर ना बढ़ाई छथे, आपण माने निजर तपस्या, पुरुषार्थ एवं पराक्रम रे पारा एथलीट को प्रति लोकन को चिंताधारा बदलाई पारि छथे। लोग आपकी बात को, आपके व्यवहार को बहुत स्वीकार करेंगे और देश में बदलाव लाने में बहुत बड़ी भूमिका अदा कर सकते हैं। आपके पास बहुत कुछ है देश को देने के, और आपके जीवन को लोग बड़े गर्व से देखेंगे। पहले क्या था, कल क्या था, वो सब छोड़ दीजिए, आने वाली कल आपके लिए बहुत उज्जवल है और इसका पूरा फायदा उठाइए। मैं हर पल आपके साथ हूं। आपके सपने यही हमारे सपने हैं, वो सपने साकार करने के लिए मैं जहां हूं, जो भी जिम्मेवारी है, मैं कुछ ना कुछ करता रहूंगा, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। मेरी तरफ से फिर एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। चैंपियन मानक आयोजित होता एक स्वतंत्र कार्यक्रम में प्रधानमंत्री खेलाड़ी का दृढ़ इच्छा शक्ति को खोला हृदय प्रशंसा करते। गुजरात रे फेरिला पटेल राज, गुजरात मुख्यमंत्री सस्पेंस रु उठी परदा, भूपेन्द्र पटेल ना बाजि मोहर, बीजेपी विधायक दल निष्पत्ति, भूपेन्द्र पटेल हे नुआ मुख्यमंत्री। विजय रूपाणी इस्तफा पर गुजरात नुआ मुख्यमंत्री भाव में भूपेन्द्र पटेल नाम सुपारिश कर पूर्वतन मुख्यमंत्री रूपाणी। गुजरात रे फेरिला पटेल राज, गुजरात मुख्यमंत्री सस्पेंस रु उठी परदा, भूपेन्द्र पटेल नारे बाजी मोहर, बीजेपी विधायक दल निष्पत्ति, भूपेन्द्र पटेल हे नुआ मुख्यमंत्री। विजय रूपाणी इस्तफा पर गुजरात नुआ मुख्यमंत्री भाव भूपेन्द्र पटेल ना सुपारिश कर पूर्वतन मुख्यमंत्री रूपाणी। गुजरात रे पुणी पटेल राज स्थापित होगाक जाउछि। राजधानी गांधीनगर स्थित पार्टी कार्यालय कमलम रे अनुष्ठित विधायक दल बैठक में भूपेन्द्र पटेल को विधायक दल नुआ नेता भाव निर्वाचन करा जाइछि। गुजरात प्रदेश के सभी वरिष्ठ नेता माननीय सी आर पाटिल साहब और हमारे विजय भाई साहब की टीम का सबका मैं तहे दिल से धन्यवाद मानता हूँ। मेरे पर जो विश्वास रखा है वो विश्वास को बिना
टूटे हुए विकास के जो काम बाकी है वो आगे बढ़ाएंगे और साथ में संगठन को साथ में लेके आगे बढ़ाएंगे। गुजरात बीजेपी रे वर्चस्व लड़ाई रा परिणाम 2017 विधानसभा निर्वाचन रु दल को जना पड़ी जायतिला। पटेल समुदाय रा असंतोष जको दल को गत निर्वाचन रे 100 आसन मध्य सहजरे मिल पारि नथिला। 182 संसदीय विधानसभा रे बीजेपी को 69 आसन मिलिथिला। तबे निर्वाचन रो वर्षक पूर्वरु आनंदीबेन पटेल को मुख्यमंत्री पदरु हटाई दिया जिबा यहार एक मुख्य कारण थिला। पूर्वरु विधानसभा रे मात्र 16 आसन रे सीमित रहतिबा कांग्रेस 77 आसन पाइबा को सक्षम होइथिला। विधायक हिसाब से ख्याति रही निर्मल भावमूर्ति रही दीर्घ दिन विधायक हमारे अभिज्ञता रही पाथेय कर अणा जाए जो मैंने प्रत्याशी थे से प्रत्याशी मान जो प्रायत गोटे भितर जो प्रतिद्वंदिता रही विराम देकर नुआ चेहरा को आनी जहा फल जे सेमानक जो प्रत्याशी मानक भीतर जदि काहाकु निया जेतंदा हुए त का मनर असंतोष रहितांता बीजेपी रा प्रतिष्ठा रे बीजेपी के सेटी के आनिबार गुजरात रे जदि से के मुख्य भूमिका नै अस्पताल पटेल संप्रदाय नै आस्तले सेमान को संतुष्ट करिवार गुटा आवश्यकता देखा दैछि सेटा गुटा कारण मध्ये जे युद्ध गैंका नुआ नेता करा होछि जो थरी पटेल संप्रदाय मध्ये खुशी हो कारण सेमाने सबै चाहंती गुजरात शासन रे तांकरा मुख्य भाग से तां। शनिवार दिन विजय रूपाणी हठात इस्तीफा देवा परे गुजरात रे परवर्ती मुख्यमंत्री दौड़े अनेक बीजेपी नेतांक नाम सामना को आसुथिबा बळे पूर्व मुख्यमंत्री विजय रूपाणी भूपेन्द्र भाई पटेल का नाम सुपारिश करिछन्ते। भूपेन्द्र पटेल गुजरात रो घाटी लोडिया विधानसभा क्षेत्र रु विधायक अछन्ते। ब्युरो रिपोर्ट अर्गस। कांग्रेस को बड़ झटका। उत्तराखंड कांग्रेस विधायक राजकुमार दल छाड़ी भारतीय जनता पार्टी रे जोग दैछंती। तेबे पुरोलारु विजय होइतबा कांग्रेस विधायक दिल्लीर बीजेपी कार्यालय रे वरिष्ठ बीजेपी नेतांक उपस्थिति रे दलर सदस्यता ग्रहण करिछंती। ए अवसर रे केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, राज्य सभापति मदन कौशिक, अनिल बालूनी, जातीय मीडिया इनचार्ज प्रमुख उपस्थित थिले। आगो को विधानसभा निर्वाचन अछि एभले को समय रे कांग्रेस रा विधायक दल छाड़ीबा दल पाई ओडुआ परिस्थिति सृष्टि करबो। मित्र ने उत्तराखंड में लंबे समय से राजनीतिक कामों से जुड़ा और मैं राजकुमार जी की राजकुमारियत को जानता हूं। वो जननेता है, देहरादून से लेकर पहाड़ की गांव तक उनकी संवेदनशीलता, उनकी दुधारूपन और सही मायने में एक जन नेतृत्व उनके साथ जुड़ा हुआ है, जिसे आदरणीय धामी जी और कौशिक जी ने उनके बारे में वर्णन किया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की विशेष लगाव देवभूमि के साथ है। आने वाले चुनाव में हम फिर डबल इंजन की सरकार दिल्ली और देहरादून दोनों जगह पे मोदी जी के नेतृत्व में और पुष्कर धामी जी के नेतृत्व में हम चुनाव वहां जीतेंगे। राजकुमार जी की आज की पार्टी में ज्वाइनिंग उस दिशा में एक बड़ी संकेत है। मैं पार्टी में राजकुमार जी को स्वागत करता हूँ। छेचुची वर्षा भिजुची ओडिशा। राज्यर विभिन्न स्थान में लगाण वर्षार बीतपात एने राज्यर 7 जिला को रेड वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। ए जिलागुड़िक भितरे पुरी, खोर्धा, कटक, जगत सिंहपुर, केन्द्रापड़ा, ढेंकानाल, नयागढ़ रही। मुख्यतः विलंबित रातिर ट्विन सिटी में वर्षा लगि रहता बेले राजधानी भुवनेश्वर जलबंदी परिस्थिति सृष्टि होती। राजधानी भुवनेश्वर अनेक जगार देखा मिली पा जमी रही, विशेषकर तलिया अंचल में वर्षा पा घर को पशुवार दृश्य देखा मिली। लगाण वर्षा जारी रही बेले जातायात समस्या सृष्टि होती। वेलमार्क लो प्रेसर में परिणत हो आसंता 12 घंटा भितर प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना, तेणु एभली पगे यथासंभव घर न बाहर परामर्श देते आंचलिक पापा केन्द्र। से भाई 6 जिला जथा गंजाम, कंधमाल, बौद्ध, अनुगुल, जाजपुर, भद्रक को अरेज वार्निंग जारी कर। आसंता 12 घंटे लघुचाप अवपात में परिणत हो उत्तर ओडिशा और छत्तीसगढ़ अतिक्रम कर, जहां प्रभाव में उपकूल ओडिशा पवन रेग 45-55 किलोमीटर पर्यंत रही पारे।
तबे छटका पवन 65 किलोमीटर पर्यंत बढ़ी पारे बोली पानीपा केंद्र सूचना देछि। आसंता 14 तारीख पर्यंत समुद्र भितर को जिबा पई मत्स्यजीवी को बारण करा देछि। सपटे पानीपाक विभाग पक्षरु पुरी खोर्धा कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा ढेंकानाल नयागढ़ जिला पई रेड वार्निंग जारी करा देछि। सेभली आउ 6 जिला पई पानीपाक विभाग ऑरेंज वार्निंग जारी करछि। जिला गुड़िक हेउछि गंजाम कंधमाल बौद्ध अनुगुल जाजपुर भद्रक अन्य पक्षरे कलाहांडी बलांगीर सोनपुर संबलपुर देवगढ़ केन्दुझर मयूरभंज एवं बालेश्वर आदि जिला पई येलो वार्निंग जारी करा जाई छी। तबे वर्षा मुकाबला करबा पई जिलापाल को एसआरसी चिट्ठी लिखि सारी छथि जे कोनोसे परिस्थितिर मुकाबला पई सजग रहबा पई हेबो। तळिया अंचल रु जल निष्कासन प्रति विशेष दृष्टि देबा पई कहा जाई छी। एथि सहित पहाड़िया अंचल रे भूस्खलन रा आशंका मध्य रहउची। ए समय रे समुद्र भितर को मत्स्यजीवी को न जिबा को परामर्श। जिला रे 24 घंटिया कंट्रोल रूम खोलिबा सहित वीडियो तहसीलदार ग्राम्य उन्नयन विभाग कर्मचारी को सजग रहा पाई निर्देश होई छी। एथि सहित वर्षा रे क्षतिग्रस्त रास्ताघाट मरामती पाई मध्य निर्देश दिया जाई छी। सेपटे चलित वर्षर ए लघुचाप टी सबुठ बड़ लघुचाप बोली मत रखिछंती वरिष्ठ पाणीपाक विशेषज्ञ सुरेंद्र नाथ पशुपालक। बुलेटिन आउ किछ खबर देखिबा किंतु समय छोटो ब्रेक रो परे स्वागत। आपण देखुछंती पॉजिटिव भारत। दुबई रे गणेश पूजा पालन करा जाई छी। हरिजन इंटरनेशनल स्कूल रे गणेश पूजा पालन करिछंती प्रवासी ओडिया। ओडिया समाज यूएई पक्षरु गणेश पूजार आयोजन करा जाईथिला। कोविड गाइडलाइन भितरे एथर पूजा करा जाई छी। प्रतिवर्ष ओडिया समाज यूएई पक्षरु गणेश पूजा एवं रथयात्रा पालन करा जाईथाय। गत वर्ष कोविड पई पूजा बंद रहिथिला। गणपति बाप्पा गत 24 घंटा भितर देश में कोरोना संक्रमण संख्या 28,000 अधिक थिबा बेले मृत्यु संख्या 300 अधिक रही। रविवार सकाळ 8टा सुधा देश में 28,591 नुआ संक्रमित चिन्हट होती। से भाई भाव में 24 घंटा भितर 338 मृत्यु रेकर्ड कर। गत 24 घंटा भितर 34,848 आक्रांत असुस्थ हो फेरी। जानवा राज्य में कोरोना स्टाटस कौन रही। राज्य में शेष 24 घंटे रिपोर्ट आसी 649 जन कोरोना संक्रमित चिन्हट होती। क्वारेटाइन 381 लोकल केस 268 से 18 वर्ष रु कम वर्ग में 103 जन आक्रांत चिन्हट होती। ए संख्या किछि दिन हेबो 100 ऊपर ही रहुची जहाँकि समस्त चिंतार कारण। ए चिन्हट आक्रांतों भितर खोर्धारु सर्वाधिक 235 चिन्हट होता बेले कटक्रे चिन्हट संख्या रही 84। बलांगीरु 5, गंजाम 5, जगतसिंहपुर 37, जाजपुर 30 जन संक्रमित चिन्हट। सेपटे गत 24 घंटे 6 जीवन नहीं किलर भाइरस। कोविड 19 द्वारा आक्रांत होबार 30 दिन भितर घटी मृत्यु को कोविड मृत्यु भाव में विवेचना करा केंद्र सरकार कहते। कोविड 19 मृत्यु पर सरकारी कागजपत्र प्रस्तुति करने सेप्टेम्बर 3 तारीख दिन केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय एवं इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च मिलित भाव नुआ मार्गदर्शिका जारी करथिबा कथा केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट को अवगत कराई। नूतन मार्गदर्शिका हिसाब से कोविड 19 परीक्षा पॉजिटिव जना पड़िबार 30 दिन भितर कौन से डाक्तरखाना किंबा इनपेशेंट फैसिलिटी रे घटुवा मृत्यु को कोविड 19 हेतु मृत्यु बोले विवेचना करा जिवो। एहा छड़ा 30 रु अधिक दिन धरी कौन से डाक्तरखाना किंबा इनपेशेंट फैसिलिटी रे भर्ती होइतिबा कौन से कोविड 19 रोगी को परे परे सेठारे मृत्यु घटिले भी ताको कोविड 19 जनित मृत्यु बोले ही धरा जिवो। भारत इंग्लैंड टेस्ट बातिल हेबा परे आरंभ होईछि आईपीएल प्रस्तुति। आईपीएल 2021 बाकी थिबा मैच रो प्रस्तुति आरंभ करिछि बीसीसीआई। ए सबो मैच यूएई रे अनुष्ठित हेबो। सेथिपई आज रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर अधिनायक विराट कोहली एवं पेस बॉलर मोहम्मद सिराज यूएई पहुंचि सारिछंती। सेभले इंग्लैंड रे थिबा भारत इंग्लैंड खेलाड़ी को यूएई आनिबा पई प्रस्तुति करुछंती फ्रांचाइज।
शनिवार दिन मुंबई इंडियंस अधिनायक रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह, सूर्य कुमार यादव यूएई रे पहुंचि सारिछंती। सेभळी आईपीएल पई अन्य दलर खेलाड़ी माने मध्य यूएई जिबाकु प्रस्तुति आरंभ करिछंती। सेप्टेंबर 19 तारीख रे प्रथम मैच मुंबई एवं चेन्नई भितरे हेबाकु थबा बेले बेंगलोर एवं कोलकाता भितरे सेप्टेंबर 20 रे मैच अनुष्ठित हेबो। तबे जो माने रास्ताघाटे ट्राफिक नियम मानुनाहांती, जो माने बजारे बा जनगहळीपूर्ण स्थान रे कोविड कटकणा को अणदेखा करुछंती, समान को धरिबा पई बा नियंत्रण करिबा पई एणिकी दरकार हेबे नाही मणिष पुलिस बा सुरक्षाकर्मी, एणिकी रोबोट काम करिबो। एभळी अत्याधुनिक रोबोट रो परीक्षा निरीक्षा सिंगापुर करिछि। रास्तारे लोकंकु जगिब रोबोट, बजार घाटरे लोकमाने कोविड नियम पाळुछन्ति कि नाही रखिब नजर। सर्वसाधारण स्थान रे धूमपान कले करैब सतर्क, एपरि दुईटी अत्याधुनिक रोबोट को नहीं परीक्षा करिछि सिंगापुर। आगकु आहुरी अधिक रोबोट संभाळिबे जगवाळीर दायित्व। जो माने रास्ताघाटरे ट्राफिक नियम मानुनाहांती, जो माने बजारे बा जनगहळीपूर्ण स्थान रे कोविड कटकणा को अणदेखा करुछन्ति, सेमानकु धरिबा पई बा नियंत्रण करिबा पई आउ एणिकि दरकार हेबे नाही मणिष पुलिस बा सुरक्षाकर्मी, एणिकि सेही काम करिबो रोबोट। एभळी अत्याधुनिक रोबोट रो परीक्षा निरीक्षा करुछि सिंगापुर। निकटरे दुईटी स्वयंचालित रोबोट को सिंगापुर रो व्यस्त बहुल बजार और रास्तारे बुलाबुली करथिबार देखिबाकु मिलथिला। सिंगापुर रो सबवाडे जदियो सीसीटीवी कैमेरा लागिछि, मात्र अनेक समय रे लोकमाने कोविड कटकणा न माने एकाडी होउछन्ती, साइकिल रास्ता उपर रखी रास्ता जाम करछन्ती। एपरिकि जेउ सर्वसाधारण स्थान रे धूमपान पे निषेध बोली नियम रहिछि, सेठारे मध्य धूमपान करछन्ती। खास लोकमानक सामाजिक व्यवहार बा सोशल बिहेवियर को चेक देबा सहित जगवाळी व्यवस्था को बढ़ेबा पई एहि प्रकार अभिन्न व्यवस्था ग्रहण करिछि सिंगापुर। सिंगापुर को विश्वर अन्यतम सुरक्षित देश बोली विवेचना करा जाए। सेठारे सुरक्षा व्यवस्था को ज्ञान और प्रजुक्ति विद्या द्वारा किपरि अधिक व्यवस्थित करा जिवो सेथिपई निया जायछि पदक्षेप। एथिपई होम टीम साइंस एंड टेक्नोलॉजी एजेंसी नामक एक संस्था को दायित्व दिया जायछि, जेउ दुईटी अत्याधुनिक और स्वयंचालित रोबोट को परीक्षामूलक भाव में रास्तार एवं बजार में मुतयन कर तार ना रही जाभियर। सेथिरे शक्तिशाली कैमरा लागिबा सहित सेंसर मध्य लागिछि, जहाँ लोकों गहली धूमपान और असजड़ा ट्राफिक व्यवस्था को चिन्हट कर सतर्क सूचना देव एवं फोटो सह समस्त सूचना कंट्रोल रूम को मध्य पठाइब। एबे सेंट्रल सिंगापुर रे रोबोट दुईटी को पेट्रोलिंग परीक्षण करा जेउंथि सबबेले जनगहळीर समस्या रहिथाय। आगामी तीन सप्ताह जाए परीक्षा चालू रहिबो। यापरे नियमित विभिन्न स्थान रे आहुरी अधिक संख्यक रोबोट मुतयन करा योजना रही। यहाद्वारा निरापत्ता तथा सुरक्षा कर्मचारी ह्रास होगा सहित लोक मैंने अधिक सचेतन हेबो बोली आशा करा जाउछि। ब्यूरो रिपोर्ट, अर्गस न्यूज। पॉजिटिव भारत को इट रखिबा, विदाय दियंतु, नमस्कार।